दुनिया का सबसे चालाक जानवर जिसे देखकर भगवान भी हैरान है। दोस्तों, आर्मेटिलो नाम का यह जानवर दुनिया का सबसे चालाक जानवर है। यह जानवर इतना चालाक है कि आगे इसे कोई भी खतरा महसूस होता है तो यह जानवर गोल हो जाता है, जिससे दूसरा जानवर इसे पत्थर समझकर इसके पास से आसानी से निकल जाता है। और उसकी बाहरी परत इतनी मजबूत होती है कि अगर कोई इसे खाने की भी कोशिश करता है तो उसके दांत टूट जाते हैं। और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि दोस्तों, आर्मेटिलो की एक त्वचा ब्लूट प्रूफ होती है। यह दुनिया का एकमात्र ऐसा जानवर है जिसकी त्वचा पर एक बंदूक की गोली को भी रोक सकती है। पूरी दुनिया में यह जानवर सिर्फ अमेरिका और महाद्वीप में पाए जाते हैं।